आज बात करने वाले हैं कैफडिल डी कैप्सूल का। इसका कंपोजिशन डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड कैप्सूल है जो कि 25 mg में आता है, जिसका उपयोग खांसी में, थ्रोट इरिटेशन हो, स्नीजिंग हो, स्टफी नोज हो, ड्यू टू एलर्जी और कोल्ड, मतलब आपको खांसी आ रही हो, गले में खराश हो गई हो, गले में दर्द हो रहा हो या आपकी नाक बंद पड़ गई हो, तो इसमें इसका बहुत ही अच्छा रिस्पांस देखा गया है। ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे 30 से 40 रुपए के बीच में मिल जाएगी।